क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी उंगलियां क्यों चटकती हैं? कुछ लोग सोचते हैं कि जब आप ऐसा करते हैं तो ये रियल हड्डियां चटकती हैं, लेकिन ये सच नहीं है। एक्चुअली हमारी हड्डियों के जोड़ों में एक लुब्रिकेंट होता है जिसे सिनोवियल फ्लूइड कहते हैं, जिसमें कैसे होती हैं, और जब आप अपनी उंगलियों को खींचते हैं या मोड़ते हैं तब आप हड्डियों के उन जॉइंट को खींचते हैं, जिससे एक नेगेटिव प्रेशर क्रिएट होता है। इस प्रेशर से गैस के छोटे छोटे बुलबुले बनते हैं और लास्ट में ये बुलबुले फूट जाते हैं, जिससे सिग्नेचर क्रैकिंग साउंड प्रोड्यूस होती है।